कैसे हैं आप लोग। आई होप यू ऑल आर डूइंग बेस्ट इन योर लाइफ। सो आज कुछ व्लॉग नहीं है, इट्स जस्ट अ स्मॉल कुकिंग वीडियो जिसके अंदर बेसिकली मैंने रात के बचे हुए रोटीज़ को अच्छे से फ्राई किया है। और ये बहुत ही स्नीक पीक और क्विक सी रेसिपी है मुझे ऑफिस ले जाने के लिए। मतलब बहुत जल्दी जल्दी मैं अगर मैं उठी हूँ तो आई यूज़ टू मेक दिस। अकेला रहना हमें सब कुछ सिखाई देता है, राइट। तो पहले मुझे ये सब नहीं आता था, बट अब मैं कुछ ना कुछ जुगाड़ करके अपने लिए खाना बना ही लेती हूँ।